ਕਿਉਂਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਭੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਵੀ ਸੱਚ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਭੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਭੀ ਸੱਚ ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲੱਖ ਵਾਰ ਚੁੱਪੈ ਚੁੱਪ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜੇ ਲਾਏ ਰਹਾਂ ਲਿਵਤਾਰ ਭੁੱਖਿਆ ਭੁੱਖ ਨਾ ਉਤਰੀ ਜੇ ਬੰਨਾ ਪੁਰੀਆ ਭਾਰ ਸਹਿਸ ਸਿਆਣਪਾ ਲੱਖ ਹੋ ਹੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਾ ਚੱਲੈ ਨਾਲ ਕੇਵ ਸਚਿਆਰਾ ਹੋਈਐ ਕੇਵ ਕੂੜਾ ਤੁੱਟੈ ਪਾਲ ਹੁਕਮ ਰਜਾਈ ਚਲਣਾ ਨਾਨਕ ਲਿਖਿਆ ਨਾਲ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਆਕਾਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਹਿਆ ਜਾਈ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਜੀ ਹੁਕਮ ਮਿਲੈ ਵਡਿਆਈ ਹੁਕਮੀ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਹੁਕਮ ਲਿਖ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਪਾਈ ਹੈ ਇੱਕ ਨਾ ਹੁਕਮੀ ਬਖਸ਼ੀ ਸਿੱਖ ਹੁਕਮੀ ਸਦਾ ਭਵਾਈ ਹੈ ਹੁਕਮੈ ਅੰਦਰ ਸਭ ਕੋ ਬਾਹਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕੋਏ ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੈ ਜੇ ਬੁੱਝੈ ਤਾਂ ਹੋਮੈ ਕਹਿ ਨਾ ਕੋਏ ਗਾਵੈ ਕੋ ਤਾਣ ਹੋਵੈ ਕਿਸੈ ਤਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਨੀਸਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਗੁਣ ਵਡਿਆਈਆ ਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵਿਦਿਆ ਵਿਖਮ ਵਿਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਸਾਜ ਕਰੇ ਤਨ ਖੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜੀ ਲੈ ਫਿਰਦੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜਾਪੈ ਦਿਸੈ ਦੂਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵੇਖੈ ਹਾਦਰਾ ਹਦੂਰ ਕਥਰਾ ਕਥੀ ਨਾ ਆਵੈ ਤੋਟ ਕਾਥੇ ਕਥ ਕਥੀ ਕੋਟੀ ਕੋਟ ਕੋਟ ਦੇਦਾ ਦੇ ਲੈਂਦੇ ਥੱਕ ਪਾਹੇ ਜੁਗਾ ਜੁਗੰਤਰ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ ਹੁਕਮੀ ਹੁਕਮ ਚਲਾਏ ਰਾਹ ਨਾਨਕ ਵਿਖਸੈ ਵੇ ਪ੍ਰਵਾਹ ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚ ਨਾਏ ਭਾਖਿਆ ਭਾਉ ਅਪਾਰ ਆਖੈ ਮੰਗੈ ਦੇਹ ਦੇ ਦਾਤ ਕਰੇ ਦਾਤਾਰ ਫੇਰ ਕੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖੀ ਐ ਜਿਤ ਦੁਸੈ ਦਰਬਾਰ ਮੁਹਾਉ ਕੇ ਬੋਲਣ ਬੋਲੀ ਐ ਜਿਤ ਸੁਣ ਤਰੇ ਪਿਆਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਸੱਚ ਨਾ ਵਡਿਆਈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਮੀ ਆਵੈ ਕੱਪੜਾ ਨਦਰੀ ਮੋਖ ਦਵਾਰ ਨਾਨਕ ਏਵੈ ਜਾਣੀਐ ਸਭ ਆਪੇ ਸਚਿਆਰ ਥਾਪਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਕੀਤਾ ਨਾ ਹੋਏ ਆਪੇ ਆਪ ਨਿਰੰਜਨ ਸੋਏ ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਪਾਇਆ ਮਾਨ ਨਾਨਕ ਗਾਵੀਐ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨ ਗਾਵੀਆ ਸੁਣੀਐ ਮਨ ਰੱਖੀਐ ਭਾਉ ਦੁੱਖ ਪਰ ਹਰ ਸੁਖ ਕਰ ਲੈ ਜਾਏ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਵੇਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਰਹਿਆ ਸਮਾਈ ਗੁਰ ਈਸਰ ਗੁਰ ਗੋਰਖ ਬਰਮਾ ਗੁਰ ਪਾਰਵਤੀ ਮਾਈ ਜੇ ਹਉ ਜਾਣਾ ਆਖਾ ਨਾਹੀ ਕਹਿਣਾ ਕਥਨੋ ਨਾ ਜਾਈ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆ ਕਾਏ ਕੁਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਤੀਰਥ ਨਹਾਵਾਂ ਜੇ ਤਿਸ ਭਾਵਾਂ ਵਿਣ ਭਾਣੇ ਕੇ ਨਹਾਏ ਕਰੀ ਜੇਤੀ ਸੇਠੋ ਪਾਈ ਵੇਖਾ ਵਿਣ ਕਰਮਾਂ ਕੇ ਮਿਲੈ ਲਈ ਮਤ ਵਿੱਚ ਰਤਨ ਜਵਾਹਰ ਮਾਣਿਕ ਜੇ ਇੱਕ ਗੁਰ ਕੀ ਸਿੱਖ ਸੁਣੀ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ
ਸਭਨਾ ਜੀਆਂ ਕਾ ਇਕ ਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਜੇ ਜੁਗ ਚਾਰੇ ਆਰ ਜਾ ਹੋਰ ਦਸੂਣੀ ਹੋਏ ਨਵਾਂ ਖੰਡਾ ਵਿੱਚ ਜਾਣੀਆਂ ਨਾਲ ਚਲੈ ਸਭ ਕੋਏ ਚੰਗਾ ਨਾਮ ਰਖਾਏ ਕਹਿ ਜਸ ਕੀਰਤ ਜਗ ਲੇ ਜੇ ਤਿਸ ਨਦਰ ਨਾ ਆਵਈ ਤਾਂ ਬਾਤ ਨਾ ਪੁੱਛੈ ਕੇ ਕੀਟਾ ਅੰਦਰ ਕੀਟ ਕਰ ਦੋਸੀ ਦੋਸਤ ਤਰੇ ਨਾਨਕ ਨਿਰਗੁਣੇ ਗੁਣ ਕਰੇ ਗੁਣਵੰਤਿਆਂ ਗੁਣ ਦੇ ਤਿਹਾ ਕੋਈ ਨਾ ਸੁਝਈ ਜੇ ਤਿਸ ਗੁਣ ਕੋਏ ਕਰੇ ਸੁਣਿਆ ਸਿੱਧ ਪੀਰ ਸੁਰਨਾਥ ਸੁਣਿਆ ਧਰਤ ਤਵਲ ਆਕਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੀਪ ਲੋ ਪਾਤਾਲ ਸੁਣਿਆ ਪੋਹੇ ਨਾ ਸੁਕੈ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਈਸ਼ਵਰ ਵਰਮਾ ਇੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਮੁਖਸਾ ਲਾਹਣ ਮੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਜੋਗ ਜੁਗਤ ਤਨ ਭੇਦ ਸੁਣਿਆ ਸਾਸਤ ਸਿਮਰਤ ਵੇਦ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਗਿਆਨ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਅਠ ਸੜਕਾ ਇਸਨਾਨ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਪੜ ਪੜ ਭਾਵ ਹੈ ਮਾਨ ਸੁਣਿਆ ਲਾਗੈ ਸਹਿਜ ਧਿਆਨ ਹੋ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਸਰਾ ਗੁਣਾ ਕੇ ਗਾਹ ਸੁਣਿਆ ਸੇਖ ਪੀਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸੁਣਿਆ ਅੰਧੇ ਪਾਵੈ ਰਾਹ ਸੁਣਿਆ ਹਾਥ ਹੋਵੈ ਅਸਗਾਹ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਮੰਨੇ ਕੀ ਗਤ ਕਹੀ ਨਾ ਜਾਏ ਜੇ ਕੋ ਕਹੇ ਪਿੱਛੇ ਪਛਤਾਏ ਕਾਗਦ ਕਲਮ ਲਿਖਣ ਹਾਰ ਮੰਨੇ ਕਾ ਬਹਿ ਕਰਨ ਵਿਚਾਰ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਸੁਰਤ ਹੋਵੈ ਮਨ ਬੁੱਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਸਗਲ ਭੁਣ ਕੀ ਸੁਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਮੋਹ ਚੋਟਾ ਨਾ ਖਾਏ ਮੰਨੈ ਜਮ ਕੈ ਸਾਥ ਨਾ ਜਾਏ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਮਾਰਗ ਠਾਕ ਨਾ ਪਾਏ ਮੰਨੈ ਪਤਸਿਓ ਪ੍ਰਗਟ ਜਾਏ ਮੰਨੈ ਮਗ ਨਾ ਚੱਲੈ ਪੰਥ ਮੰਨੈ ਧਰਮ ਸੇ ਤੀ ਸੰਬੰਧ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਪਾਵ ਹੈ ਮੋਖ ਦੁਆਰ ਮੰਨੈ ਪਰਵਾਰ ਹੈ ਸਾਧਾਰ ਮੰਨੈ ਤਰੈ ਤਾਰੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਮੰਨੈ ਨਾਨਕ ਭਵੈ ਨਾ ਭਿੱਖ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ ਪੰਜ ਪ੍ਰਮਾਣ ਪੰਜ ਪ੍ਰਧਾਨ ਪੰਚੇ ਪਾਵ ਹੈ ਦਰਗਹਿ ਮਾਨ ਪੰਚੇ ਸੋਹੈ ਦਰ ਰਾਜਾਨ ਪੰਚਾਂ ਕਾ ਗੁਰ ਏਕ ਧਿਆਨ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਕਰੈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਤੇ ਕਹਿ ਕਰਨੈ ਨਾਹੀ ਸੁਮਾਰ ਧੌਲ ਧਰਮ ਦਿਆ ਕਾ ਪੂਤ ਸੰਤੋਖ ਤਾਪ ਰੱਖਿਆ ਜਿਨ ਸੂਤ ਜੇ ਕੋ ਬੁੱਝੈ ਹੋਵੈ ਸਚਿਆਰ ਧਵਲੈ ਉੱਪਰ ਕੇਤਾ ਭਾਰ ਧਰਤੀ ਹੋਰ ਪ੍ਰੈ ਹੋਰ ਹੋਰ ਤਿਸ ਤੇ ਭਾਰਤ ਲੈ ਕਵਣ ਜੋਰ ਜੀ ਜਾਤ ਨੰਗਾ ਕੇ ਨਾਵ ਸਭਨਾ ਲਿਖਿਆ ਬੁੜੀ ਕਲਾਮ ਇਹੋ ਲੇਖਾ ਲਿਖ ਜਾਣਾ ਕੋਹੇ ਲੇਖਾ ਲਿਖਿਆ ਕੇਤਾ ਹੋਏ ਕੇਤਾ ਤਾਣ ਸਵਾਲਿਆ ਰੂਪ ਕੇਤੀ ਦਾਤ ਜਾਣਾ ਕੌਣ ਕੂਤ ਕੀਤਾ ਪਸਾਓ ਏਕੋ ਕਵਾਓ ਤਿਸ ਤੇ ਹੋਏ ਲੱਖ ਦਰੀ ਆਓ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਜਪ ਅਸੰਖ ਭਾਉ ਅਸੰਖ ਪੂਜਾ ਅਸੰਖ ਤਪਤਾਓ ਅਸੰਖ ਗ੍ਰੰਥ ਮੁੱਖ ਵੇਦ ਪਾਠ ਅਸੰਖ ਜੋਗ ਮਨ ਰਹਿ ਉਦਾਸ ਅਸੰਖ ਭਗਤ ਗੁਣ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ ਅਸੰਖ ਸਤੀ ਅਸੰਖ ਦਾਤਾਰ ਅਸੰਖ ਸੂਰਮਹ ਭਗਸਾਰ ਅਸੰਖ ਮੌਨ ਲੇ ਵਿਲਾਏ ਤਾਰ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਮੂਰਖ ਅੰਧ ਘੋਰ ਅਸੰਖ ਚੋਰ ਹਰਾਮ ਖੋਰ ਅਸੰਖ ਅਮਰ ਕਰ ਜਾਹੇ ਜੋਰ ਅਸੰਖ ਗਲ ਵੱਢ ਹੱਤਿਆ ਕਮਾਹੇ ਅਸੰਖ ਪਾਪੀ ਪਾਪ ਕਰ ਜਾਹੇ ਅਸੰਖ ਕੂੜਿਆਰ ਕੂੜੇ ਫਿਰਾਹੇ ਅਸੰਖ ਮਲੇਛ ਮਲ ਭਖ ਖਾਹੇ ਅਸੰਖ ਨਿੰਦਕ ਸਿਰ ਕਰੈ ਭਾਰ ਨਾਨਕ ਨੀਚ ਕਹਿ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵੈ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੇਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਨਾਵ ਅਸੰਖ ਥਾਵ ਅਗੰਮ ਅਗੰਮ ਅਸੰਖ ਲੋ ਅਸੰਖ ਕਹਿ ਸਿਰ ਭਾਰ ਹੋਏ ਅਖਰੀ ਨਾਮ ਅਖਰੀ ਸਾਲਾਹ ਅਖਰੀ ਗਿਆਨ ਗੀਤ ਗੁਣ ਗਾਹ ਅਖਰੀ ਲਿਖਣ ਬੋਲਣ ਬਾਣ ਅਖਰਾ ਸਿਰ ਸੰਜੋਗ ਵਖਾਣ ਜਿਨ ਇਹ ਲਿਖੇ ਤਿਸ ਸਿਰ ਨਾਹੇ ਜੇ ਫਰਮਾਏ ਤਿਵ ਤੇ ਪਾਹੇ ਜੇ ਤਾਂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਤਾਂ ਨਾ ਹੋ ਵਿਣ ਨਾ ਵੈ ਨਾ ਹੀ ਕੋ ਥਾਉ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮ ਨਿਰੰਕਾਰ।
ਭਰੀਆ ਹੱਥ ਪੈਰ ਤਨ ਦੇਹ, ਪਾਣੀ ਧੋਤੈ ਉਤਰੋ ਸੋਖੇ ਹੈ, ਮੂਤ ਪਲੀਤੀ ਕੱਪੜ ਹੋਏ, ਦੇ ਸਾਬੂਣ ਲਈਐ ਉਹ ਧੋਏ, ਭਰੀਆ ਮਤ ਪਾਪਾਂ ਕਾ ਸੰਗ, ਉਹ ਧੋਪੈ ਨਾਵੈ ਕੈ ਰੰਗੇ, ਪੁੰਨੀ ਪਾਪੀ ਆਖਣ ਨਾਹ, ਕਰ ਕਰ ਕਰਨਾ ਲਿਖ ਲੈ ਜਾਹੋ, ਆਪੇ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਹੋ, ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੀ ਆਵੋ ਜਾਹੋ, ਤੀਰਥ ਤਪ ਦਇਆ ਦਤ ਦਾਨੋ, ਜੇ ਕੋ ਪਾਵੈ ਤਿਲ ਕਾ ਮਾਨੋ, ਸੁਣਿਆ ਮੰਨਿਆ ਮਨ ਕੀਤਾ ਪਾਉ, ਅੰਤਰਗਤ ਤੀਰਥ ਮਲ ਨਹਾਉ, ਸਭ ਗੁਣ ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਨਾ ਹੀ ਕੋਏ, ਵਿਣ ਗੁਣ ਕੀਤੇ ਭਗਤ ਨਾ ਹੋਏ, ਸਵਸਥ ਆਥ ਬਾਣੀ ਬਰਮਾਓ, ਸਤ ਸੁਹਾਣ ਸਦਾ ਮਨ ਚਾਓ, ਕਵਣ ਸੋ ਵੇਲਾ ਵਕਤ ਕਵਣ, ਕਵਣ ਥਿੱਤੇ ਕਵਣ ਵਾਰੋ, ਕਵਣ ਸੇ ਰੁੱਤੀ ਮਾਹੋ, ਕਵਣ ਜਿਤ ਹੋਆ ਆਕਾਰੋ, ਵੇਲ ਨਾ ਪਾਈਆ ਪੰਡਤੀ, ਜੇ ਹੋਵੈ ਲੇਖ ਪੁਰਾਣ, ਵਕਤ ਨਾ ਪਾਇਓ ਕਾਦੀਆਂ, ਜੇ ਲਿਖਣ ਲੇਖ ਕੁਰਾਣ, ਥਿਤ ਵਾਰ ਨਾ ਯੋਗੀ ਜਾਣੈ, ਰੁੱਤ ਮਾਹੋ ਨਾ ਕੋਈ, ਜਾ ਕਰਤਾ ਸੇਠੀ ਕਉ ਸਾਜੇ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਸੋਈ, ਕਿਵ ਕਰ ਆਖਾਂ ਕਿਵ ਸਲਾਹੀ, ਕਿਉ ਵਰਨੀ ਕਿਵ ਜਾਣਾ, ਨਾਨਕ ਆਖਣ ਸਭ ਕੋ ਆਖੈ, ਇੱਕ ਦੂ ਇੱਕ ਸਿਆਣਾ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਵੱਡੀ ਨਾਈ, ਕੀਤਾ ਜਾ ਕਾ ਹੋਵੈ, ਨਾਨਕ ਜੇ ਕੋ ਆਪ ਪਉ ਜਾਣੈ, ਅੱਗੇ ਗਿਆ ਨਾ ਸੋਹੈ, ਪਾਤਾਲਾਂ ਪਾਤਾਲ ਲੱਖ, ਆਗਾਸ ਆਇਆ ਆਗਾਸ, ਓੜ ਕੋੜ ਭਾਲ ਥੱਕੇ, ਵੇਦ ਕਹਿਣ ਇੱਕ ਵਾਤ, ਸਹਸ ਅਠਾਰਹ ਕਹਿਣ ਕਿਤੇਬਾ, ਅਸਲੂ ਇੱਕ ਧਾਤ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਵਿਨਾਸ਼, ਨਾਨਕ ਵੱਡਾ ਆਖੀਐ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪ, ਸਾਲਾਹੀ ਸਾਲਾਹੀ ਇਤੀ ਸੁਰਤ ਨਾ ਪਾਈਆ, ਨਦੀਆਂ ਤੈ ਵਾਹ ਪਵੈ ਸਮੁੰਦ ਨਾ ਜਾਣੀਆਂ ਹੈ, ਸਮੁੰਦ ਸਾਹ ਸੁਲਤਾਨ, ਗ੍ਰਹਿ ਸੇਤੀ ਮਾਲ ਧਨ, ਕੀੜੀ ਤੁਲ ਨਾ ਹੋਵਨੀ, ਜੇ ਤਿਸ ਮਨੋ ਨਾ ਵਿਸਰੈ, ਅੰਤ ਨਾ ਸਿਫਤੀ ਕਹਿਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਕਰਨਾ ਦੇਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਵੇਖਣ ਸੁਣਨ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕਿਹਾ ਮਨ ਮੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕੀਤਾ ਆਕਾਰ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਪਾਰਾਵਾਰ, ਅੰਤ ਕਾਰਨ ਕੇਤੇ ਬਿਲਲਾਹੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਏ ਜਾਹੇ, ਇਹੋ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਣੈ ਕੋਏ, ਬਹੁਤਾ ਕਹੀਐ ਬਹੁਤਾ ਹੋਏ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਉੱਚਾ ਥਾਓ, ਉੱਚੇ ਉੱਪਰ ਉੱਚਾ ਨਾਓ, ਇਹ ਵੜ ਉੱਚਾ ਹੋਵੈ ਕੋਏ, ਤਿਸ ਉੱਚੇ ਕਹੋ ਜਾਣੈ ਸੋਏ, ਜੇ ਵੜ ਆਪ ਜਾਣੈ ਆਪੇ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਕਰਮੀ ਦਾਤੇ, ਬਹੁਤਾ ਕਰਮ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਵੱਡਾ ਦਾਤਾ ਤੇਲ ਨਾ ਤਮਾਏ, ਕੇਤੇ ਮੰਗੈ ਜੋਗ ਦਾ ਪਾਰ, ਕੇਤਿਆ ਗਣਤ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰ, ਕੇਤੇ ਖਪ ਟੁੱਟੈ ਬੇਕਾਰ, ਕੇਤੇ ਲੈ ਲੈ ਮੁੱਕਰ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਮੂਰਖ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ, ਕੇਤਿਆ ਦੁਖ ਭੂਖ ਸਦਮਾਰ, ਇਹ ਪੇ ਦਾਤ ਤੇਰੀ ਦਾਤਾਰ, ਬੰਦ ਖਲਾਸੀ ਭਾਣੈ ਹੋਏ, ਹੋਰ ਆਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਖਾਏ ਕੋ ਆਖਣ ਪਾਏ, ਉਹ ਜਾਣੈ ਜੇਤੀਆਂ ਮੋਹੇ ਖਾਏ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪੇ ਦੇਹ, ਆਖੈ ਸੇ ਪੇ ਕੇਈ ਕੇ, ਜਿਸ ਨੋ ਬਖਸੇ ਸਿਫਤ ਸਾਲਾਹ, ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਅਮੁੱਲ ਗੁਣ ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰੀਏ ਅਮੁੱਲ ਭੰਡਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਆਵਹਿ ਮੁੱਲ ਲੈ ਜਾਹ, ਅਮੁੱਲ ਪਾਏ ਮੁੱਲ ਅਸਮਾਹੇ, ਅਮੁੱਲ ਧਰਮ ਮੁੱਲ ਦੀਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਤੁਲ ਅਮੁੱਲ ਪ੍ਰਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਬਖਸ਼ੀਸ ਮੁੱਲ ਨੀਸਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਕਰਮ ਅਮੁੱਲ ਫੁਰਮਾਣ, ਅਮੁੱਲੋ ਅਮੁੱਲ ਆਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਆਖ ਆਖ ਰਹੇ ਲਿਵ ਲਾਏ, ਆਖੈ ਵੇਦ ਪਾਠ ਪੁਰਾਣ, ਆਖੈ ਪੜ੍ਹੇ ਕਰਹਿ ਵਖਿਆਣ, ਆਖੈ ਬਰਮੇ ਆਖੈ ਇੰਦ, ਆਖੈ ਗੋਪੀ ਤੈ ਗੋਬਿੰਦ, ਆਖੈ ਈਸ਼ਰ ਆਖੈ ਸਿੱਧ, ਆਖੈ ਕੇਤੇ ਕੀਤੇ ਬੁੱਧ, ਆਖੈ ਦਾਨਵ ਆਖੈ ਦੇਵ, ਆਖੈ ਸੁਰ ਨਰ ਮੁਨ ਜਨ ਸੇਵ, ਕੇਤੇ ਆਖੈ ਆਖਣ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਕਹਿ ਕਹਿ ਉਠ ਉਠ ਜਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਕੀਤੇ ਹੋਰ ਕਰੇਹ, ਤਾਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੇਈ ਕੇ, ਜੇਵੜ ਪਾਵੈ ਤੇਵੜ ਹੋਏ, ਨਾਨਕ ਜਾਣੈ ਸੱਚਾ ਸੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਆਖੈ ਬੋਲ ਵਿਗਾੜ, ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ ਸਿਰ ਗਾ ਵਾਰਾ ਗਾ ਵਾਰ, ਸੋ ਦਾਰ ਕਿਹਾ ਸੋ ਘਰ ਕਿਹਾ, ਜਿਤ ਬਹਿ ਸਰਬ ਸੰਭਾਲੇ, ਵਾਜੇ ਨਾਦਾਂ ਨੇਕ ਅਸੰਖਾ, ਕੇਤੇ ਵਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਕੇਤੇ ਰਾਗ ਭਰੀ ਸਿਉ ਕਈਨ, ਕੇਤੇ ਗਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਤੋਨੋ ਪੌਣ ਪਾਣੀ ਬੈ ਸੰਤਰ, ਗਾਵੈ ਰਾਜਾ ਧਰਮ ਦੁਆਰੇ, ਗਾਵੈ ਚਿੱਤ ਗੁਪਤ ਲਿਖ ਜਾਣ ਹੈ, ਲਿਖ ਲਿਖ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰੇ,
ਗਾਵੈ ਈਸ਼ਰ ਬਰਮਾ ਦੇਵੀ ਸੋਨ ਸਦਾ ਸਵਾਰੇ ਗਾਵੈ ਇੰਦੇ ਦਾਸਨ ਬੈਠੇ ਦੇਵਤਿਆਂ ਦਰ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਸਿੱਧ ਸਮਾਧੀ ਅੰਦਰ ਗਾਵਨ ਸਾਧ ਵਿਚਾਰੇ ਗਾਵਨ ਜਤੀ ਸਤੀ ਸੰਤੋਖੀ ਗਾਵੈ ਵੀਰ ਕਰਾਰੇ ਗਾਵਨ ਪੰਡਿਤ ਪੜ੍ਹਨ ਰਖੀਸਰ ਜੁਗ ਜੁਗ ਵੇਦਾਂ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਮੋਹਣੀਆਂ ਮਨ ਮੋਹਨ ਸੁਰਗਾ ਮਛ ਪਿਆਲੇ ਗਾਵਨ ਰਤਨੋ ਪਾਏ ਤੇਰੇ ਅੜਸੜ ਤੀਰਥ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਜੋਧ ਮਹਾਂ ਬਲਸੂਰਾ ਗਾਵੈ ਖਾਣੀ ਚਾਰੇ ਗਾਵੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡਾ ਕਰ ਕਰ ਰੱਖੇ ਧਾਰੇ ਸੇਈ ਤੁਧਨੋ ਗਾਵੈ ਜੋਤ ਪਾਵਨ ਰਤੇ ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਰਸਾਲੇ ਹੋਰ ਕੇਤੇ ਗਾਵਨ ਸੇ ਮੈਂ ਚਿੱਤ ਨ ਆਵਨ ਨਾਨਕ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰੇ ਸੋਈ ਸੋਈ ਸਦਾ ਸਚ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚਾ ਸਾਚੀ ਨਾਈ ਹੈ ਪੀ ਹੋਸੀ ਜਾਇ ਨ ਜਾਸੀ ਰਚਨਾ ਜਿਨ ਰਚਾਈ ਰੰਗੀ ਰੰਗੀ ਭਾਤੀ ਕਰ ਕਰ ਜਿਨਸੀ ਮਾਇਆ ਜਿਨੋ ਪਾਈ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ ਜਿਵ ਤਿਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਜੋ ਤਿਸ ਪਾਵੈ ਸੋਈ ਕਰਸੀ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਰਨਾ ਜਾਈ ਸੋ ਪਾਤਸ਼ਾਹੋ ਸਾਹਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹਿਬ ਨਾਨਕ ਰਹਿਣ ਰੁਜਾਈ ਮੁੰਦਾ ਸੰਤੋਖ ਸਰਮਪਦ ਝੋਲੀ ਧਿਆਨ ਕੀ ਕਰੈ ਵਿਭੂਤ ਚਿੰਤਾ ਕਾਲ ਕੁਆਰੀ ਕਾਇਆ ਜੁਗਤ ਡੰਡਾ ਪ੍ਰਤੀਤ ਆਈ ਪੰਥੀ ਸਗਲ ਜਮਾਤੀ ਮਨ ਜੀਤੈ ਜਗ ਜੀਤ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਭੁਗਤ ਗਿਆਨ ਦਇਆ ਭੰਡਾਰਨ ਘਟ ਘਟ ਵਾਜੈ ਨਾਦ ਆਪ ਨਾਥ ਨਾਥੀ ਸਭ ਜਾ ਕੀ ਰਿੱਧ ਸਿੱਧ ਅਵਰਾ ਸਾਧ ਸੰਜੋਗ ਵਿਜੋਗ ਦੋਇ ਕਾਰ ਚਲਾਵੈ ਲੇਖੇ ਆਵੈ ਭਾਗ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਏਕਾ ਮਾਈ ਜੁਗਤ ਵਿਆਈ ਤਿੰਨ ਚੇਲੇ ਪ੍ਰਵਾਣ ਇੱਕ ਸੰਸਾਰੀ ਇੱਕ ਭੰਡਾਰੀ ਇੱਕ ਲਾਏ ਦੀ ਬਾਣ ਜਿਵਤ ਸੁਭਾਵੈ ਤਿਵੈ ਚਲਾਵੈ ਜਿਵ ਹੋਵੈ ਫੁਰਮਾਣ ਉਹ ਵੇਖੈ ਉਹਨਾਂ ਨਦਰ ਨ ਆਵੈ ਬਹੁਤਾ ਇਹੋ ਵਿਡਾਣ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਆਸਣ ਲੋਏ ਲੋਏ ਭੰਡਾਰ ਜੋ ਕਿਛ ਪਾਇਆ ਸੋ ਏਕਾ ਵਾਰ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸਿਰਜਣਹਾਰ ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਕੀ ਸਾਚੀ ਕਾਰ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਇੱਕ ਦੂਜੀ ਬਹੁ ਲੱਖ ਹੋਹੈ ਲੱਖ ਹੋਵੈ ਲੱਖ ਵੀਸ ਲੱਖ ਲੱਖ ਗੇੜਾ ਆਖੀਐ ਏਕ ਨਾਮ ਜਗਦੀਸ਼ ਇਹ ਤੁਰਾਹੇ ਪਤ ਪਵੜੀਆ ਚੜੀਆ ਹੋਏ ਕੀਸ ਸੁਣ ਗੱਲਾਂ ਆਕਾਸ ਕੀ ਕੀਟਾ ਆਈ ਰੀਸ ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਪਾਈ ਐ ਕੂੜੀ ਕੂੜੈ ਠੀਸ ਆਖਣ ਜੋਰ ਚੁੱਪੈ ਨਹਿ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਮੰਗਣ ਦੇਣ ਨਾ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਜੀਵਨ ਮਰਨ ਨਹਿ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਰਾਜਮਾਲ ਮਨ ਸੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਸੁਰਤੀ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ ਜੋਰ ਨਾ ਜੁਗਤੀ ਛੁਟੈ ਸੰਸਾਰ ਜਿਸ ਹੱਥ ਜੋਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸੋਏ ਨਾਨਕ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਨਾ ਕੋਏ ਰਾਤੀ ਰੁੱਤੀ ਥਿੱਤੀ ਵਾਰ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਅਗਨੀ ਪਾਤਾਲ ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਧਰਤੀ ਥਾਪ ਰੱਖੀ ਧਰਮਸਾਲ ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਜੀ ਜੁਗਤ ਕੇ ਰੰਗ ਤਿਨਕੇ ਨਾਮ ਅਨੇਕ ਅਨੰਤ ਕਰਮੀ ਕਰਮੀ ਹੋਏ ਵਿਚਾਰ ਸੱਚਾ ਆਪ ਸੱਚਾ ਦਰਬਾਰ ਤਿੱਥੈ ਸੋਹਣ ਪੰਚ ਪਰਵਾਣ ਨਦਰੀ ਕਰਮ ਪਵੈ ਨੀਸਾਣ ਕੱਚ ਪਕਾਈ ਉਥੈ ਪਾਏ ਨਾਨਕ ਗਇਆ ਜਾ ਪੈ ਜਾਏ ਧਰਮ ਖੰਡ ਕਾ ਇਹੋ ਧਰਮ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਕਾ ਆਖੋ ਕਰਮ ਕੇਤੇ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਵੈ ਸੰਤਰ ਕੇਤੇ ਕਾਨ ਮਹੇਸ਼ ਕੇਤੇ ਬਰਮੇ ਘਾੜਤ ਕੜੀਐ ਰੂਪ ਰੰਗ ਕੇ ਵੇਸ ਕੇਤੀਆ ਕਰਮ ਭੂਮੀ ਮੇਰ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਧੂਪ ਦੇਸ ਕੇਤੇ ਇੰਦ ਚੰਦ ਸੂਰ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਮੰਡਲ ਦੇਸ ਕੇਤੇ ਸਿੱਧ ਬੁੱਧ ਨਾਥ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਦੇਵੀ ਵੇਸ ਕੇਤੇ ਦੇਵ ਦਾਨਵ ਮੁਨ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਰਤਨ ਸਮੁੰਦ ਕੇਤੀਆ ਖਾਣੀ ਕੇਤੀਆ ਬਾਣੀ ਕੇਤੇ ਪਾਤ ਨਰਿੰਦ ਕੇਤੀਆ ਸੁਰਤੀ ਸੇਵਕ ਕੇਤੇ ਨਾਨਕ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਮਹਿ ਗਿਆਨ ਪ੍ਰਚੰਡ ਤਿੱਥੈ ਨਾਦ ਵਿਨੋਦ ਕੋਟ ਆਨੰਦ ਸਰਮ ਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਰੂਪ ਤਿੱਥੈ ਘਾੜਤ ਘੜੀਐ ਬਹੁਤ ਅਨੂਪ ਤਾਕੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਥੀਆਂ ਨਾ ਜਾਹੇ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿਛੈ ਪਛਤਾਏ ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਤ ਮਤ ਮਨ ਬੁੱਧ ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਾਂ ਸਦਾ ਕੀ ਸੁਧ
ਕਰਮਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਜੋਰ, ਤਿੱਥੈ ਹੋਰ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਰ, ਤਿੱਥੈ ਜੋਧ ਮਹਾਬਲ ਸੂਰ, ਤਿਨ ਮੈਂ ਰਾਮ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰ, ਤਿੱਥੈ ਸੀਤੋ ਸੀਤਾ ਮੈਂ ਮਮਾਹੇ, ਤਾ ਕੇ ਰੂਪ ਨਾ ਕਥਨੇ ਜਾਹੇ, ਨਾ ਓਹੇ ਮਰਹਿ ਨਾ ਠਾਗੇ ਜਾਹੇ, ਜਿਨ ਕੈ ਰਾਮ ਵਸੈ ਮਨ ਮਾਹੇ, ਤਿੱਥੈ ਭਗਤ ਵਸੈ ਕੇ ਲੋ, ਕਰੈ ਆਨੰਦ ਸੱਚਾ ਮਨ ਸੋਏ, ਸੱਚ ਖੰਡ ਵਸੈ ਨਿਰੰਕਾਰ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ, ਤਿੱਥੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡ, ਜੇ ਕੋ ਕਥੈ ਤਾਂ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ, ਤਿੱਥੈ ਲੋ ਅਲੋ ਆਕਾਰ, ਜਿਵ ਜਿਵ ਹੁਕਮ ਤਿਵੈ ਤਿਵਕਾਰ, ਵੇਖੈ ਵਿਗਸੈ ਕਰ ਵਿਚਾਰ, ਨਾਨਕ ਕਥਨਾ ਕਰੜਾ ਸਾਰ, ਜਾਤ ਪਹਾਰਾ ਧੀਰਜ ਸੁਨਿਆਰ, ਅਹਰਣ ਮਤ ਵੇਦ ਹਥਿਆਰ, ਪਾਉ ਖੱਲਾ ਅਗਨ ਤਪਤਾਓ, ਭਾਂਡਾ ਪਾਉ ਅੰਮ੍ਰਿਤੋ ਤਿਤਾਲ, ਘੜੀਆ ਸ਼ਬਦ ਸੱਚੀ ਟਕਸਾਲ, ਜਿਨ ਕਉ ਨਦਰ ਕਰਮ ਤਿਨ ਕਾਰ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ। ਸਲੋਕ ਪਵਨ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ ਮਾਤਾ ਧਰਤ ਮਹਤ, ਦਿਵਸ ਰਾਤ ਦੋਇ ਦਾਈ ਦਾਇਆ, ਖੇਲੈ ਸਕਲ ਜਗਤ, ਚੰਗੇ ਆਈਆ ਬੁਰੇ ਆਈਆ, ਵਾਚੈ ਧਰਮ ਹਦੂਰ, ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੀ, ਕੇ ਨੇੜੈ ਕੇ ਦੂਰ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵੱਡੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਿਬਾ ਗਹਿਰ ਗੰਭੀਰਾ, ਗੁਣੀ ਗਹੀਰਾ, ਕੋਈ ਨਾ ਜਾਣੈ ਤੇਰਾ ਕੇ ਤੱਕ ਵੱਡੀਰਾ। ਵੱਡੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਿਬਾ
साहिबा साहिबा
चरण तोड़ते सेवक मांगे तेरे दर्शन को बलहारा, तेरे दर्शन को बलहारा। चरण तोड़ते सेवक मांगे तेरे दर्शन पूरा
जित तुमरे गौरे आया, जित तुमरे गौरे आया। कुर्बान जाए उस वेला लगभग हर रोज मुझे ऐसे लोग मिलते हैं जो ये कहते आकर, हम शराब पीते थे, मांस खाते थे, सिगरेट पीते थे, नशों में डूबे हुए थे, पर कीर्तन ने, अमृत वेले ने हमारा जीवन बदल के रख दिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। महापुरुषों के वचन याद आ जाते हैं कि इंसान का जन्म दो बार होता है, एक बार जब माता के गर्भ में से बाहर आता है और दूसरा तब जब उसे ये ज्ञान हो जाए कि जन्म हुआ क्यों है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जिस पल, जिस वक्त, जिसे जिसे भी ये ज्ञान हो गया कि गुरु नानक कौन है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जिसने जान लिया, जिसने मान लिया, जिसने श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी की शरण ले ली, जिसने नाम को पकड़ लिया, उसका जीवन उसी पल से बदल जाता है। और जिस पल से वो जीवन बदला, उसके लिए वो यही घड़ी है जो ये पंक्तियां कह रही है। कुर्बान जाए उस वेला सो, उस वक्त को मैं कुर्बान जाऊं, उस वक्त को मैं बलिहार जाऊं, जिस वक्त ने मुझे तेरे चरणों से जोड़ दिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। चाहे वो कोई दुख क्यों ना हो, 99.9% लोग दुख में जुड़ते हैं। हम जुड़े हैं
क्योंकि हम दुखी हुए प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कहते हैं दुख भूख सद मार, सद कहते हैं आवाज देने को। गुरु नानक किसी को दुख देके किसी को भूख देकर बुलाता है क्योंकि हम सीधे साधे तरीके से आने को तैयार नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। और ऐसा दुख को कहा है दुख दारू सुख रोग भया। किसे कहा है? जो सुख गुरु को बुला दे, घर में शादी हो और अमृतवेला छूट जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हमारे दरबार का एक सेवादार है, बड़ा खास, रोज ही आता था। उसकी एंगेजमेंट हुई, अभी इतने खास दिनों में भी एक दिन नहीं आया है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। रोज उस लड़की के साथ घूमने जाता है और उसने इस चालिए में इन दिनों में भी नहीं आया है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये क्या है? सुख रोग भया। ये सुख नहीं है। पाचा कहते सुख के पीछे छिपा हुआ रोग पहचान ले। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और वो दुख जो गुरु के चरणों से जोड़ दे वो दारू है, वो दवाई है हमारे लिए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। क्योंकि गुरु अर्जन देव जी महाराज कह रहे हैं कुर्बान जाई उस वेला सुहावी। वो सुहावी वेला है, सुहाना समय है वो, जिस दुख ने तुझे गुरु नानक के चरणों से जोड़ दिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तेरा मन किया कि मैं अमृत वेले उठूं, तेरा मन किया कि मैं गुरु के चरणों में जाके बैठूं, तेरा मन किया कि अब मैं गुरु के वचनों को मानने की कोशिश करूं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। कुर्बान जाए, कुर्बान जाए, सच में उस वक्त को कुर्बान जाओ जिस वक्त से, जिस वक्त ज्ञान हो गया कि हम क्या कर रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। क्या गवा रहे हैं और क्या पाना बाकी है। कुर्बान जाए उस वेला सुहावे। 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 धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। कोई गुरु के चरणों से जुड़ जाए बड़े भाग, गुरु के शरण में आके बैठ जाए बड़े भाग, कोई अमृत वेले उठ जाए बड़े भाग, बैठकर कीर्तन सुने, नाम जपे, पाठ में हाजिरी भरे, सेवा करे बड़े भाग। पर जो कोई गुरु के वचनों को सुनकर उसे मान ले उत्तम भाग। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। बड़े भाग हम सबके हैं, उत्तम भाग विरलों के हिस्से में आता है। हम सबके बड़े भाग हैं, गुरु नानक ने अपने चरणों में बिठाया है। पर उत्तम भाग उनके जो गुरु के वचन मानते हैं, जो गुरु ने कह दिया सत वचन जी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सर झुका दिया, आगे वाद विवाद नहीं किया, सलाम जवाब दो में करे मुंडो कुत्ता जाए। जो गुरु के वचनों पे अमल करना शुरू कर दे उत्तम भाग।
प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। क्योंकि अगर ये हिस्से में नहीं आया ना बात, ये पॉइंट कि हम गुरु की बात मान लें, कई कुछ गवा बैठते हैं, पाने वाली चीज़ भी गवा बैठते हैं, जो हमें देना चाहते हैं हम ले नहीं पाते क्योंकि गुरु की बात ही नहीं मान रहे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो हमसे कुछ काम करवाता है, उसके पीछे रमज होती है। वो रमज जिसे राज कहते हैं वो कभी नहीं बताता। ये डिपेंड करते हैं हमारे विश्वास, हमारे भरोसे पे, हमारे सिदक पे। जिसके अंदर भरोसा है, सिदक है, वो पा लेता है। जो डाउट करे, संत सुजान सिंह जी अपनी कैसेट्स में कहते हैं, समझो, संत सुजान सिंह जी कहते, पहले पहले जब बाबा नंद सिंह जी मुझे रोकते थे ना कि रुक जा, मत जा, अभी हाजिरी भरने आए हैं, कीर्तन करने आए हैं, अब कीर्तन करने के बाद जाना है क्योंकि प्रोग्राम लिए हुए हैं अलग अलग जगह पे, बाबा नंद सिंह जी कहते थे मत जा, छुट्टी नहीं देते थे। तो कहते मेरे मन में आता था कि मैं बहुत अच्छा कीर्तन करता हूँ, इन्हें मेरी ज़रूरत है, मैं कीर्तन करता हूँ तो संगत जुड़ती है, तभी इनको संगत मानती है, इसीलिए मुझे जाने नहीं देते। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मन में क्या आया? शंका बाबा नंद सिंह जी पर कि उन्हें मेरी ज़रूरत है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बाबा नंद सिंह जी को किसकी ज़रूरत? मन में ये ख्याल बना रहा, बाबा संत सुजान सिंह जी कहते हैं मेरे मन में कि बाबा नंद सिंह जी को मेरी ज़रूरत है, इसलिए मुझे रोकते हैं क्योंकि मैं इतना अच्छा कीर्तन करता हूँ, संगत जुड़ती है, संगत जुड़ती है तो बाबा नंद सिंह जी को पूछती है, इन्हें मेरी ज़रूरत है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। तो ये बाबा नंद सिंह जी ने फिर दिखा दिया, क्योंकि मुर्शिद का ये काम होता है, सेवक के मन में शंका है उसे दूर करना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। क्योंकि दात देना चाहते हैं। अमृत वेले का समय, रात को 1:15 संत सुजान सेवादार के कहा सुजान सिंह को बुला के लाओ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बाबा नंद सिंह जी भोरे में बैठे हैं, जमीन खोद कर नीचे भोरा बनाकर बैठते थे बाबा नंद सिंह जी, समाधि में लीन होकर। नानक सर आप जाओगे ना तो भोरे साहब के दर्शन करते हो आप। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। एक लंबी सी गुफा होती थी, उसमें से गुजर के नीचे कमरा होता था जिसे भोरा साहब कहते थे। संत सुजान जी सिंह जी को सेवादार ने उठाया, वो कहने का अभी तो 12 तो सोए हैं, 1 उठा दिया। कहे बाबा नंद सिंह जी ने बुलाया, बस अभी चलिश, पानी डाल और चल। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। संत सुजान सिंह जी कहने के वचन था, मानना था। वैसे भी 2 के सोने को मिलता था रात को, आज 1 मिला, पानी की बाल्टी डालिए फटाफट, क्योंकि दास महापुरुषों के साथ रहा है, 1 भी अमृत का वेस्ट नहीं करते, वो दिन में 2 स्नान करते हैं। महापुरुषों को दास ने देखा है करीब से, सुबह जब स्नान करते हैं 1 सेकंड कीमती है तो केवल पानी बाल्टी उठा के सर पे डाल लेते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और 1 में स्नान करके टॉवल से पोंछते भी नहीं, कपड़े डाल लेते हैं गीले रहे चाहे, कि टाइम वेस्ट हो रहा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और शाम के वक्त साबुन से जैसे अच्छे से स्नान करते, वो अच्छे से स्नान करके रैरा साहब जी के पाठ के टाइम जाते थे, और अमृत वेले बाल्टी उठाई सर पे डाली। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। इसी प्रकार संत सुजान सिंह जी कहते हैं कि मैं स्नान करके गया, और कहते अभी बुलाया है बाबा नंद सिंह जी ने, उन तो भय होता था, एक डर होता था, अदब कहते हैं जिसे, कहते मैं डर डर के आगे जा रहा था, दूर बैठा था। कहते जैसे मैं गुफा के पास पहुंचा, एक इतनी मधुर आवाज आई, इतनी मधुर आवाज आई, कीर्तन हो रहा है गुफा में, भोरे साहब में। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। श्री गुरु ग्रंथ साहब जी का प्रकाश है उस कमरे में जहाँ बाबा नंद सिंह जी बैठे, और
कीर्तन की आवाज आ रही, उस जमाने में टेप रिकॉर्डर वगैरह नहीं होते थे, घर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कहने लगे इतनी मधुर आवाज, ऐसी आवाज कि मेरे शुद्ध बुद्ध खो गए मैं, कि ये कैसी आवाज है, ये कैसा कीर्तन है। और धुनी ये चल रही थी, एक तू ही निरंकार, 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 एक तू ही सुनकर ऐसी मधुर ध्वनियों और ऐसी आवाज, ये ध्वनि इसलिए दास ने कहा कि ये ध्वनि थी, ये ट्यून थी, क्योंकि बाबा नंद सिंह जी ने संत सुजान सिंह से बाद में कहा था कि कल से कीर्तन से पहले ये ध्वनि जरूर लगाया कर, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। तब से आज तक कीर्तन शुरू होने से पहले वहां पर यह ध्वनि गाई जाती है, धन बाबा नानक तुम्हें निरंकार, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, सारे बोलिए धन गुरु नानक। कहते मेरी शुद्ध बुद्ध खो गई, मैं भूल ही गया बाबा नंद सिंह जी के पास जाना, वहीं खड़ा रहा। काफी समय बीत गया तो बाबा नंद सिंह जी की आवाज आई, सुजाना आगे आ जा, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु। कहते मेरी हिम्मत नहीं हुई कि मैं चल के जाऊं, मैं घुटनों के बल बैठा, जैसे बच्चा चलता है ना वैसे चलकर आगे गया, जैसे बच्चा कैसे क्रॉल करता है घुटनों के बल, इस प्रकार से कहते मैं चल के आगे गया। और आगे जाके मैंने माथा टेका श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी को, और बाबा नंद सिंह जी से पूछा, अच्छा ये कौन गा रहा था, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु, कोई दिखाई नहीं दे रहा यहाँ। बाबा नंद सिंह जी कहने लगे, भाई मर्दाना जी कीर्तन कर रहे थे, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। भाई मर्दाना जी रोज रात को हमें आके यहाँ पर कीर्तन सुनाते हैं और हम सुनते हैं, गुरु नानक पर तक बैठे होते हैं और भाई मर्दाना जी कीर्तन करते हैं। संत सुजान सिंह जी हैरान हो गए, आंखों से आंसू आ गए, कहने लगे मैं सोचता था इन्हें मेरी जरूरत है, जिसके पास भाई मर्दाना आके कीर्तन करते हो उन्हें किसकी जरूरत है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। मुझे रखते हैं मेरे भले के लिए, उस दिन ये ज्ञान हुआ। क्योंकि अक्सर हमारे मन में आता है कि हमें रोका जा रहा है, हमें सेवा पे रखा जा रहा है, शायद सामने वाले का कोई उसमें
जिसे कहते हैं ना कि वेस्टेज इंटरेस्ट हो, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। एक ऐतिहासिक घटना इसे इसे समझने के लिए, यह समझना बहुत जरूरी है साथ संगत जी, क्योंकि अगर ये बात समझ में ना आए ना, बहुत कुछ गवा देंगे, बड़े भाग तो हो जाएंगे, उत्तम भाग नहीं बन पाएंगे हमारे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और झोली जो भरती है दुनियावी चीजें तो बड़े भागों से भी मिल जाएगी, अरबपति भी बन जाओगे आप, पर परमार्थ की अगर दात चाहिए तो उत्तम भाग मस्ट है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, अति के जरूरी है। उत्तम भाग के बिना परमार्थ की दात नहीं मिलेगी, दुनियावी सारी दातें मिल जाएंगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन। और वो गुरु नानक वो चाहे तो जो मर्जी कर सकता है साथ संगत। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। एक बड़ी प्यारी घटना इतिहास की, गुरु अंगद देव जी महाराज के समय की, आई दो पंक्तियां पढ़ ली, फिर इस घटना को सुने, बड़ा ज्ञान मिलेगा इसमें। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। नानक को प्रभु पै कृपाला, सतगुर पूरा पाया, सतगुर पूरा पाया। नानक को प्रभु पै कृपाला, सतगुर धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। दूर दूर से संगत गुरु अंगद देव जी महाराज के दर्शनों के लिए आ रही है। एक शहर से एक बड़ा जत्था आया जिसमें सैकड़ों लोग थे, ध्यान से सुनना, सैकड़ों लोग, 200-300-400 इतने लोग होंगे। सारी संगत मिल के जाती थी ना, दास ने पहले भी कई बार बताया ना, उस समय गाड़ियां होती इतना कुछ, पैदल चलकर लोग गुरु के दर्शनों को जाते थे, कई कई दिनों का रास्ता होता था। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और जब जाते थे इतनी दूर तो नाम जपते हुए कीर्तन करते हुए जाते थे लोग। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। तो झोलियां भी भरती थी क्योंकि नाम जपते हुए जा रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु।
आज हम जाते जरूर हैं, सबकी बात नहीं कर रहा दास, पर ज्यादातर दास ने देखा पिकनिक मनाने जाते हैं। कोई कोई विरला होता है जो गुरु के लिए जाता है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जो गुरु के लिए जाता है तो गुरु तो फिर उसके लिए बैठा ही है ना, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जब भी किसी यात्रा पे जाओ ना, महापुरुष समझाया करते थे कि घर से प्रण करके निकलो मन में कि अब मैं 8 घंटे काम पे भी नहीं जा रहा हूँ, पूरा दिन मेरे पास खाली है, कोई काम ना लेडीज़ को घर का काम है ना जेंट्स को दुकान का काम है, यात्रा पे है तो इतना नित्यनेम मैं बढ़ाऊँगा, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। इस यात्रा में मैं इतने पाठ जपजी साहब जी के रोज़ करूँगा, 50 करूँ, 100 करूँ, कहते थे टारगेट कर लो, कहते थे नाम जपते जपते जब वहाँ पहुँचोगे ना गुरु रामदास जी के दर पे या जहाँ भी जा रहे हो, बंगला साहब जा रहे हो, कहीं पे भी जा रहे हो, कहते गुरु पहले बाह फैला कर बैठा होगा, बस आए और झोली भर दो, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जो नाम जपते हुए जाते हैं वो कभी खाली वापस आ ही नहीं सकते, ये हो ही नहीं सकता, इम्पॉसिबल है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। सैकड़ों की तादाद में संगत आई, गुरु अंगद देव जी महाराज के पास रुके, इतने दिनों का सफर करके आए थे तो सबने 7 दिन का मन बनाया था कि वहां रहेंगे 7 दिन, अपना बिजनेस छोड़ के आए हैं सब, अब अपने काम छोड़कर आए हैं, वहां पर 7 दिन गुरु अंगद देव जी महाराज के पास रहे, सुबह शाम सेवा सिमरन कीर्तन, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन। दोनों समय दीवान में कीर्तन होता है जैसे गुरु नानक ने कृपा की यहाँ हो रहा है, पूरा दिन सेवा सिमरन लंगर के प्रवाह, और गुरु महाराज गुरु अंगद देव जी महाराज खुद प्रवचन करते हैं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन। 7 दिन बीत गए, संगत ने बड़ा रस माना, आज्ञा मांगी जाने की, ये मर्यादा होती है, जाने से पहले आज्ञा मांगते हैं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जब भी जाओ ना तो श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी के सामने जो दूर दूर से लोग आते हैं ना, जब भी वैसे भी यात्रा का एक नियम पाल लो, बड़ा इंपॉर्टेंट 10 पॉइंट बता रहे, आप कहीं पर भी जा रहे हो, दास यात्रा की बात ही नहीं कर रहा, कहीं पर भी जा रहे हो, काम पे जा रहे हो, कहीं जा रहे हो, घर में श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी वेल एंड गुड, नहीं है गुरुद्वारा पास में है वहाँ जाके श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी के आगे माथा टेक के अरदास करके जाए करो, पाछा अंग संग सहाय होना, ये याद रख लो ये अरदास, अंग संग सहाय होना, कृपा करना नाम जब काम करते हुए भी चित्त तेरे चरणों से जुड़ा रहे, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। और कृपा करना बरकत डालना, ये 3 अरदास करके जब कोई जाता है ना उसका कोई बाल बिगाड़ सकता है, ना उसके बिजनेस में कमी आ सकती है, और काम करते हुए भी चित्त निरंकार से जुड़ा रहता है, और कभी यात्रा पे जाओ तब भी अरदास करके पाछा यात्रा सफली करना। बाबा नंद सिंह जी कहते थे सिक्का काम है हर काम में अरदास करें, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। गुरु को अरदास करके हर काम करें, हम क्या करते हैं जब काम नहीं होता तो गुरु के आगे अरदास करते हैं, कहते थे जब गुरु को अरदास करके जाओगे ऐसा कौन सा काम है जो नहीं होगा, जाने से पहले काम हुआ होगा, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। हम उल्टा करते हैं, काम हो जाए तो ठीक, नहीं हुआ तो गुरु के आगे आगे पाछा ही काम नहीं हो रहा, पहले ही अरदास करके जाओ, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। सारी संगत बेनती करने आई, पाछा आज्ञा दीजिए, 7 दिन हो गए हम वापस घर जाने, घर गृहस्थी वाले,
गुरु अंगद देव जी महाराज ने सबको प्रसन्नता दी, खुशी से आज्ञा दी, सब एक एक करके माथा टेक रहे हैं, जा रहे हैं। एक आदमी है जिसने माथा टेका, गुरु अंगद देव जी महाराज कहने लगे सारे चले जाओ, भाई तू मत जाना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। वो हाथ जोड़कर साइड हो गया, खड़ा हो गया, क्योंकि संगत करता था काफी समय से, गुरु पर श्रद्धा थी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मन में विचार किया हो सकता है कुछ बात करनी हो मुझसे, सारी संगत बाहर जाके इसका इंतजार करने लगी, ये साइड में खड़ा रहा। काफी समय हो गया तो बेनती के पाछा अब जाऊं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कहने लगे भाई तुझे कहा है तूने नहीं जाना, तू रह यहाँ पे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। इसने सत वचन किया, इसने आगे से जवाब नहीं किया कि सब चले जाएंगे मैं कैसे रहूं। मन में ये विचार किया गुरु मेरे लिए कुछ अच्छा ही कर रहा होगा, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। इसने ये नहीं कहा सारे चले जाएंगे मैं अकेला रह जाऊंगा मैं कैसे जाऊंगा, नहीं, सत वचन किया इसने, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये बाहर जाके संगत से कहा भाई आप लोग चले जाओ, मुझे आज्ञा नहीं है, मुझे रुकना पड़ेगा, शायद कल आज्ञा दे दे, एक दिन रुकना चाहते हो। तो संगत ने कहा ठीक है हम तो रुक नहीं सकते, फिर आप बाद में आ जाना। संगत चली गई, ये अगले दिन सेवा करता रहा, सिमरन करता रहा, सुबह शाम कीर्तन सुना। जब अगला दिन हुआ उसके अमृत वेले के बाद आकर खड़ा हो गया हाथ जोड़ के, अच्छा आज्ञा दीजिए अब मैं जाऊं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, गुरु अंगद देव जी महाराज कहने लगे भाई ध्यान से सुन, तूने यहाँ से 40 दिन नहीं जाना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, बार बार आज्ञा मांगने मत आ, तुझे एक बार कह दिया अब कह दिया, अब वापिस मत आना। 40 दिनों तक यहाँ पर दिन रात सेवा कर, जूठे बर्तन मांझ, लंगर में सेवा कर, आराम कम करना, और सिमरन करते करते नाम जपते जपते सेवा करना, और दोनों समय दीवान की हाजिरी भी भरनी है, बहुत कम आराम करना है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, जो बाहर से संगत आती है यहाँ पर उनकी सेवा करनी है, उन्हें किसी भी चीज़ की ज़रूरत है वो पूरी करनी है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये थोड़ा सोच में पड़ गया, 40 दिन एक हफ्ते के लिए आया था, 40 दिन और, पर मन में विचार किया नहीं ये गुरु नानक का दर है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन। गुरु पता नहीं मेरा कौन सा कष्ट काटना चाहता है, इसने मन में यही विचार लाया। इसके मन में हीन भावना नहीं आई कि मुझे क्यों जबरदस्ती रख रहे, सारे चले गए मुझे ही क्यों रखा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अब ये क्या है, गुरु के वचनों पर हुक्म पर सत वचन कर दिया इसने। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, मन में विचार किया पर मन को समझाया और गुरु के आगे सत वचन कर दिया, सत वचन जी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जे को वचन कमावे संतन का सो गुरु प्रसादी तरी है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, जे को वचन कमावे, जो वचनों को कमाएगा तरेगा तो वो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, गुरु प्रसादी तरी है, उसके ऊपर गुरु प्रसाद वर्त जाएगा जिसके लिए हम सब तरस रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, बात तो वचन मानने की है। गुरु अंगद देव जी ने गुरुगद्दी कैसे हासिल की, वचन मानकर। भाई लैणा जी थे ना, रात के समय गुरु नानक पाशा कह रहे हैं सूरज चढ़ाए कपड़े सुखा दे, वो जा रहे हैं कपड़े लेके, किसी ने कहा भाई सूरज अंधेरे में तू जा रहा है जवाब क्यों नहीं देता, कहने की गुरु नानक पाशा कह रहे हैं सूरज निकल आया तो निकल आया होगा, मेरी आंखें खराब है जो मुझे अंधेरा दिखाई दे रहा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। मेरी मत छोटी है, मुझे अंधेरा दिख सकता है, गुरु नानक पाशा कह रहे हैं सूरज निकल आया। ऐसा वचन कमाया
भाई लहना जी ने सत वचन और गुरु अंगद देव जी दूसरे गुरु नानक बन बैठे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। सारे बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। इस सिक्का नाम आया इतिहास में भाई महेशा सेठ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जिस सिक्क को रोका वो बहुत बड़ा सेठ। सेठों के कितने बड़े कारोबार होते हैं। एक बार गरीब आदमी रुक जाता है, अमीर नहीं रुकता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मुझे अभी तक याद है, एक जगह दास कीर्तन करने गया कानपुर, तो एक बड़ा ही प्रेम वाला सिख मुझे मिला, बहुत ही प्रेम, आंखों में आंसू भरे हुए हाथ जोड़ के खड़ा है। कहता है मेरा जीवन आपने बदला है। मैं बोला गुरु नानक की कृपा, गुरु नानक ने बदला है। कहता है बस मेरा मन करता है मैं बस सारे बिजनेस छोड़कर सिर्फ आपके सेवा में लग जाऊं, आपके साथ रहूं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बड़ा अमीर आदमी, गुरु की अपार कृपा, कई होटल्स, कई कुछ उसके पास, रिजॉर्ट्स वगैरह। तो अपनी गाड़ी में मुझे घर ले गया और उसके थोड़ी देर बाद मेरी फ्लाइट थी। कहता है एयरपोर्ट मैं छोड़ूंगा, वो बोला ठीक है। और रास्ते पर दो तीन बार इसने ये बात रिपीट की, मेरा मन करता है मैं सारा बिजनेस छोड़ दूं, सब कुछ छोड़ दूं और आपके साथ रहूं। मैंने कहा दो तीन बार कहा ना, मैंने कहा इसे आजमाती हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कानपुर में थे, मैंने कहा सुनो मेरी बात, मैंने ना ताजमहल नहीं देखा आज तक। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। छोड़ो फ्लाइट, आगरा चलते हैं, मेरे पास समय था 4-5 दिन का। तो मेरी तरफ देख रहा है, बिजनेस मैन है, कई काम होते हैं, नहीं बड़े बड़े कमिटमेंट्स होते हैं। मैंने कहा छोड़ो सब कुछ, अभी मेरे साथ ही रहना है आप कह रहे हो, चलो आगरा ताजमहल देख के आते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो बेचारा कहता कपड़े नहीं। मैं बोला रास्ते में चौंक पे खड़े हो जाओ, घर से मंगवा लो बैग। इसने वाइफ को फ़ोन किया, सब परेशान हो गए पर कपड़े लेके आ गए, मेरे को भी मना कैसे करें। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। 4-5 तो बार तो कह चुका है कि मैं आपके साथ ही रहूं, सारा जीवन आपकी सेवा में बिताऊं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब चल पड़े आगरा गए, मैं 2-3 दिन वहाँ रुका, ताजमहल देखा। अब मैंने कहा मुझे दिल्ली जाना है, दिल्ली चलो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो दिल्ली ले आया, दिल्ली मैंने एक रिजॉर्ट बुक कराया, शांति वाला, कोई नहीं था जंगल में, तो मैं वहाँ रुक गया, उसे भी साथ में रुक दिया। अब अमृत वेले 2-1 बजे उठा के मैं बिठा दूँ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो बैठा तो सही, एक दिन हो गया नाम जप रहा है, मुझे देख रहा है कि कहाँ फंस गया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। फिर मैंने कहा अब मेरा, उसके बाद मेरा मॉस्को में प्रोग्राम था, मैंने कहा अपना पासपोर्ट मंगाओ, मैं आपका वीज़ा साथ में लगा देता हूँ, मेरे साथ चलो मॉस्को, अब सेवा में रहना है आपने, कल पासपोर्ट मंगा देना। दूसरे दिन जब मैं अमृत वेले उठा, शाम को 8-9 बजे सोने गया था, मैं उठा नीचे आके देखा तो टीवी पे एक कागज पड़ा, उस पर लिखे भाई साहब माफ़ी दे दो, मैं जा रहा हूँ, बिना बताए बिना मिले भाग ही गया वो वहाँ से। उसमें लिखा हुआ था मैं भाई नहीं आपके साथ ऐसे नहीं रह सकता, मेरे कई बिजनेस है, कई कुछ है, मैं नहीं रह सकता। वो दिन है और आज के दिन आज तक कभी दिखाई नहीं दिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अभी सुन रहे हो गए भाई साहब, कहाँ हो, आ जाओ सेवा में। धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये बड़ा आसान होता है कहना, जब करना पड़ जाए नहीं रुकता कोई, ये डायलॉग है बड़े बड़े। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। भाई महेशा सेठ ने सत वचन कर दिया,
40 दिनों तक वो यही करता रहा सत्संग, 40 दिनों तक दिन रात इसने सेवा की, जूठे बर्तन मांजे, जो संगत बाहर से आती थी उनकी सेवा की, बहुत काम आराम किया, बहुत कम, और सेवा में लगा रहा। सुबह शाम जो दीवान सजता था उसमें हाजिरी भरता रहा, कीर्तन सुनता रहा, गुरु अंगद देव जी महाराज के दर्शन करता रहा, प्रवचन सुनता रहा। 40 दिन जब हो गए, गुरु अंगद देव जी महाराज ने खुद बुलाया, प्यार से बोलिया धन गुरु नानक, कहने के महेशा सेठ जा, हमारी प्रसन्नता है, अब जा, जाके अपना काम संभाल, परिवार संभाल, प्यार से बोलिया धन गुरु नानक, सारे बोलिया धन गुरु नानक। भाई महेशा सेठ ने माथा टेक दिया, कहने के पाचा जा तो रहा हूँ, आपका प्रसन्नता दिया आपने, बड़ी खुशी है, पर एक सवाल है मन में। कहने के पूछ ले, कहने के मुझे ये तो पता है पाचा, आपने मेरा कोई दुख काटा है, मुझे ही सिर्फ रखा है सब में से, मुझ पर ही तरस किया है, बाकी किसी को नहीं रोका। कहने के बाकी किसी को इसलिए नहीं रोका क्योंकि उनकी उतनी श्रद्धा नहीं थी जितनी तेरी, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इस पॉइंट को बड़े ध्यान से समझना। कहने के बाकी किसी को नहीं कहा क्योंकि उनकी उतनी श्रद्धा नहीं थी जितनी तेरे में श्रद्धा थी, जिस भावना से तू आया था कि ये गुरु का दर है, यहाँ पर आऊँगा मेरे मस्तक के लेख बदल जाएंगे, फिर हमें तेरे लेख बदलने पड़े, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। तू इस श्रद्धा से आया था कि ये वो दर है गुरु नानक का, जहाँ पर आकर कोई गुरु ने के दर्शन कर ले, सेवा कर ले, उसका किस्मत बदल जाती है। तो जो तेरी किस्मत में बुरा समय लिखा था हमें वो काटना था, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तूने सतवचन किया, अगर तू ना मानता तो तेरा जो कर्म में था वो होना था। फिर कहने का पाचा क्या काटा है आपने? कहने के तेरा नाम है महेशा सेठ, तू शहर में सेठ गिना जाता है बहुत बड़ा। अब तेरे गिरावट के दिन आने शुरू होने थे, तेरे कर्म ऐसे थे कि अब तूने सेठ से भिखारी बन जाना था, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बाकी के 40 साल जो तेरे जीवन के हैं, इस जीवन के सब अत की गरीबी में बीतने थे, महलों से गरीबी में आना, झोपड़ी में रहना बहुत बड़ी सजा होती है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। एक आदमी जन्म ही झोपड़ी में ले तो उसे इतना फर्क नहीं पड़ता, जब एक महलों से झोपड़ी में आ जाए ना, बहुत फर्क पड़ता है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पर तेरा विश्वास कि मैं गुरु के दर पे जा रहा हूँ, यहाँ पर किस्मत बदली जाती है, तेरी भावना उसे फल लगा है। तूने सतवचन किया, 40 दिन की सेवा करा के, तुझसे 40 दिन का सिमरन करा के तेरी 40 साल की गरीबी काट दी, अब तू सेठ का सेठ ही रहेगा, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। तो एक क्यों नहीं कहेगा महेशा सेठ, कुर्बान जाए उस वेला सुहावे जित तुमरे द्वारे आया। उस वक्त को मैं कुर्बान जाऊं जब मैंने घर में विचार किया होगा कि मैं गुरु के दर पर जाके दर्शन करूं, और उस सेकंड को जब मैंने गुरु के दर्शन किए, जब गुरु ने मुझ पर तरस किया, उस वेले को कुर्बान नहीं जाऊं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये पॉइंट याद रखिए, जब कोई हमें सेवा करने के लिए कहता है, हम किसी महापुरुष की संगत में चले जाए, तो वो उसको कुछ नहीं चाहिए होता, वो कुछ काटना चाहता है, कुछ देना चाहता है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उस आदमी के अंदर से गुरु नानक बोलता है, वो जो महापुरुष बैठे होते हैं, काटता यही है, किसी की समर्था नहीं, पर ये किसी के थ्रू बुलवाते हैं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सेवा सिमरन हमारे दुख काटता है। याद रखो बाबा नंद सिंह जी के वचन, तेरी सेवा तेरी दरगाह की चाबी है, इसे कभी गवा मत देना, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। छोटी छोटी बातों पर सेवा छोड़ने को तैयार हो जाते हैं हम, झगड़ा हो जाए ना, आज भी चलता है, ये चलता ही रहता है, जब से मैंने देखा है आज भी चलता है।
अगर वो सेवा करेगा तो मैं नहीं करूँगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, उसे निकाल दो सेवा से, आते हैं मेरे पास, झगड़े होने शुरू हो जाते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये जो छोड़ रहा है वो भी बहुत बड़ा मूर्ख है, क्योंकि हमें दुकान पे कोई कड़वा वचन बोल दे हम दुकान नहीं छोड़ते। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। स्कूल में बोलते स्कूल नहीं छोड़ते, कॉलेज में बोलते कॉलेज नहीं छोड़ते, पर गुरु का घर छोड़ने को तैयार बैठे होते हैं, पर यहाँ पे कड़वा वचन बोल दिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, यानी कि गुरु को हमने पीछे रखा है, बाकी सब हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। जिसने गुरु को आगे रखा है, गुरु ने उसे आगे रखा है। भाई महिषा से क्या कहा, तेरी श्रद्धा तेरी भावना के सदके तेरे कर्म कटे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु सबके कर्म काटना चाहता है, पर कटवा को कोई पाता है, कुछ जो वचन मानेगा उसके ही कटेंगे ना। अभी कृष्ण जी अर्जुन को कह रहे कि युद्ध कर, अगर वो युद्ध ना करता तो कौन जानता अर्जुन कौन था। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। आज अर्जुन अर्जुन है क्योंकि उसने कृष्ण जी की बात मानी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। आज संत सुजान सिंह जी, संत सुजान सिंह जी हैं, महाराज हैं, कीर्तन के धनी हैं, क्योंकि बाबा नंद सिंह जी के वचन माने। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जिस किसी ने भी पाया अपने गुरु के वचनों को मान कर पाया है, पैरामा जो होती है कुछ वो राज दिया नहीं जा सकता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। जित तुम्हारे द्वारे कुर्बान जाए
उस वेला सुहाई चई दसवीं कवियो बाज बेनती चौपाई अमरी करो हाथ दे रचा पूरन होए चित के इच्छा तब चरणन मन रहे हमारा अपना जान करो प्रत पारा हमरे दुष्ट सब है तुम कावो आप हाथ दे मोए बचावो सुखी बसे मोरो परवारा सेवक सिख सब है कर तारा मोर अच्छा निज कर दे करिए सब बैरन को आज संगरिए पूरन होए हमारी आशा और भजन के रहे प्यासा तुम्हें छाड़ कोई और ना जाओ जो पर चाहो सो तुम ते पाओ सेवक सिख हमारे तारी है चुन सत्र हमारे मारी है आप हाथ दे मुझे उभरी है अर्ध काल का त्रास नवरी है पूजो सदा हमारे पछा यस तुझ जो करियो रचा राख ले मुझे राखण हारे साहिब संत साहिब प्यारे दीन बांधु दुष्टन के हंदा हो पुरी ततर दस कंता काल पाए ब्रह्मा बप तरा काल पाए सब जो अवतरा काल पाए कर भीषण प्रगासा सकल काल का किया तमासा जवन काल जोगी शिव कियो वेद राज ब्रह्मा जो थियो जवन काल सब लोक सवारा नमस्कार है ताए हमारा जवन काल सब जगत बनायो देव दैत जग छन उपजायो आद अंत के अवतारा सोई गुरु समझो हमारा नमस्कार तिस ही को हमारी सकल प्रजा जिन आप सवार सेवकन को शिव गुण सुख दियो सतरन को पल मोहबत कियो कट कट के अंतर की जानत भले बुरे की पीर पछानत चीटी ते कुंजर अस्तोला सब पर कृपा दृष्टि कर भूला संतन दुख पाए ते दुखी सुख पाए साधन के सुखी एक एक की पीर पछान कट कट के पट पट की जान जब उदकर्क करा कर तारा प्रजा तर्क तब दे अपारा जब अकर्क कर तो कब सब जेते बदन श्रेष्ठ सब दार आप अपने बोझ उतार तुम सब ही ते रहत निरालम भेद भेद अरे आलम निरंकार निर्विकार निर्लंब आद अनिल अनाद असंभ तांका मूढ़ उचार तुभेदा को पेव न पाप तुभेदा तांको कर पान अनुमान महामूढ़ कछ भेद न जान महादेव को कह तु सदा
ਸਦਾ ਸ਼ਿਵ ਨਿਰੰਕਾਰ ਕਾ ਚਿੰਤ ਨਾ ਪੈ ਆਪ ਆਪਣੀ ਬੁੱਧ ਹੈ ਜੇ ਜੀ ਭਿੰਨ ਭਿੰਨ ਤੋਇ ਤੇ ਤੁਮਰਾ ਲਖਾ ਨ ਜਾਏ ਪਸਾਰਾ ਸਜਾ ਪ੍ਰਥਮ ਸੰਸਾਰਾ ਇਕ ਰੂਪ ਅਨੂਪ ਸਰੂਪਾ ਰੰਗ ਪਿਓ ਰਾਵ ਕੈ ਕੋਪਾ ਅੰਡਜ ਜੇਰਜ ਸੇ ਤਜ ਕੀਨੀ ਕੁਜ ਖਾਨ ਬਹੁ ਰਚ ਦੇ ਕਹੂੰ ਕੁਲ ਰਾਜਾ ਹਵ ਬੈਠਾ ਸਮਟ ਪਿਓ ਸੰਤਰਿ ਬੈਠਾ ਸਗਰੀ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟ ਦਿਖਾਏ ਅਚੰਭਵ ਆਦਿ ਜੁਗ ਆਦਿ ਸਰੂਪ ਸੇ ਅੰਭਵ ਅਵਰ ਇੱਛਾ ਮੇਰੀ ਤੁਮ ਕਰੋ ਵਾਰਿਆ ਸਿੱਖ ਸੰਗ ਕਰੋ ਦੁਸ਼ਟ ਜਿਤੇ ਉਠਵਤੇ ਉਤਪਾਤਾ ਸਗਲ ਮਲੇਸ਼ ਕਰੋ ਰਣ ਕਾਤਾ ਜੇ ਅਸ ਤੁਜ ਤਵ ਸਰਣੀ ਪਰੈ ਕਹਿ ਦੁਸ਼ਟ ਦੁਖਤ ਹਵ ਮਰੈ ਉਰਖ ਜਵਨ ਪਗ ਪਰੇ ਤਿਹਾਰੇ ਕਹਿ ਤੁਮ ਸੰਕਟ ਸਭ ਜੋ ਕਲ ਕੋ ਇੱਕ ਵਾਰ ਹੈ ਆਕੇ ਕਾਲ ਨਿਕਟਨੇ ਐ ਹੈ ਰੱਛਾ ਹੋਈ ਤਾਏ ਸਭ ਕਾਲਾ ਉਸਤ ਅਰਿਸ਼ਟ ਕਰੇ ਤਤ ਕਾਲਾ ਕਿਰਪਾ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟਨ ਜਾਏ ਨਿਹਰੋ ਆਕੇ ਤਾਪਤ ਨਗਮੋ ਹਰੋ ਔਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕਰਮੋ ਸਭ ਹੋਈ ਦੁਸ਼ਟ ਛਾ ਛੈ ਸਕੇ ਨ ਕੋਈ ਇੱਕ ਵਾਰ ਜਿਨ ਤੁਮੇ ਸੰਭਾਰਾ ਕਾਲ ਪਾਸ ਤੇ ਤਾਏ ਜਿਨ ਨਰ ਨਾਮ ਤਿਹਾਰੋ ਕਹਾ ਦੁਸ਼ਟ ਲੋਕ ਤੇ ਰਹਾ ਖੜਗ ਕੀਤ ਮੈਂ ਸਰਨ ਤਿਹਾਰੀ ਆਪ ਹੱਥ ਦੇ ਲਿਓ ਬਾਰੀ ਸਰਬ ਡੋਰ ਮੋ ਸਹਾਈ ਦੁਸ਼ਟ ਲੋਕ ਤੇ ਲਿਓ ਬਚਾਈ ਖੜਗ ਕੀਤ ਮੈਂ ਸਰਨ ਤਿਹਾਰੀ ਆਪ ਹੱਥ ਦੇ ਲਿਓ ਬਾਰੀ ਸਰਬ ਡੋਰ ਮੋ ਸਹਾਈ ਦੁਸ਼ਟ ਦੁੱਖ ਤੇ ਲਿਓ ਰਾਮ ਕਲੀ ਮੁਹੱਲਾ ਤੀਜਾ ਆਨੰਦ ਕਿਉਂ ਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਆਨੰਦ ਪਿਆ ਮੇਰੀ ਮਾਏ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੈਂ ਪਾਇਆ ਸਤਿਗੁਰ ਤਾਂ ਪਾਇਆ ਸਹਿਜ ਸੇ ਤੀ ਮਨ ਵਜੀਆਂ ਵਾਧਾਈਆਂ ਰਾਗ ਰਤਨ ਪਰਵਾਰ ਪਰੀਆਂ ਸ਼ਬਦ ਗਾਵਣ ਕਾਰੋ ਕਰੇ ਤੇਰਾ ਕਾਰ ਸਭ ਸਵਾਰ ਨਾ ਸਾਚੇ ਸਾਹਿਬਾ ਕਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰ ਤੇਰੇ ਘਰ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਸਭ ਕੁਝ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਸੁਭਾਵੇ ਸੱਚੇ ਸਹਿਬ ਕਿਆ ਨਾਈ ਘਰ ਤੇਰੇ ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਆਧਾਰੋ ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਆਧਾਰ ਸੱਚ ਨਾਮ ਆਧਾਰ ਮੇਰਾ ਜਿਨ ਫੁੱਕਾਂ ਸਭ ਗਵਾਈਆਂ ਕਰਸਾਨ ਸੁਖ ਮਨ ਆਏ ਵਸਿਆ ਜਿਨ ਇੱਛਾ ਸਭ ਪੁਜਾਈਆਂ ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਆਧਾਰ ਘਰ ਸਵਾਗੇ ਸਬਦ ਵਾਜੇ ਕੱਲਾ
ਰਾਜ ਕਰਤਾਰੀਆਂ ਪੰਜ ਦੂਤ ਵਸ ਕੀਤੇ ਕਾਲ ਕੰਟਕ ਮਾਰਿਆ ਬਾਗੀ ਹੋ ਸਗਲ ਮਨੋਰਥ ਪੂਰੇ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਪ੍ਰਪਾਇਆ ਉਤਰੇ ਸਗਲ ਸੂਰੇ ਕਹਿਤੇ ਪਵਿ ਸਤਿਗੁਰ ਰਿਆ ਭਰਪੂਰੇ ਬਿਨਵੰਤ ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਚਰਨ ਲਾਗੇ ਵਾਜੇ ਅਨਹਦ ਧੁਰੇ ਸਲੋਕ ਪਾਉਣ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ ਵਾਚੇ ਧਰਮ ਹਦੂਰ ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਕਿਓ ਛੋਟੇ ਨਾਲ ਬੋਲੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਫਤਿਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਕਰੈ ਸ਼ੁਕਰਾਣਾ
कर मन करे शुकराना
जय गुरु जी की। अब हम मंत्र जाप करेंगे। Oh.
शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी की।